एक छोटे से शहर में एक बिल्ली और एक चूहा रहते थे। दोनों के बीच एक अनोखी दोस्ती थी। बिल्ली का नाम था म्याऊ और चूहे का नाम था चिंकू। एक दिन म्याऊ और चिंकू ने साथ में एक बैंड बनाने का फैसला किया। म्याऊ गिटार बजाता था और चिंकू गाता था। दोनों ने मिलकर एक शो करने का फैसला किया। शो के दिन मंच पर म्याऊ और चिंकू ने अपनी प्रस्तुति दी। म्याऊ के मूंछें चमक रही थी और चिंकू की आवाज में मिठास थी। दर्शकों ने दोनों की दोस्ती और संगीत की सराहना की। उस दिन से म्याऊ और चिंकू की जोड़ी ने शहर में प्रसिद्धि पाई और लोगों ने उनकी दोस्ती को एक उदाहरण के रूप में देखा।